हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस समय कोरोना बहुत फैला हुआ है चारों तरफ। तो इससे हमें बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम आपको इससे बचने का सबसे अच्छा उपाय है कि आप जितना अच्छा काढ़ा पी सकें, अपनी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ा सकें। तो उसके लिए मैं आपको इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर बना के दिखाऊंगी। जो ये आप काढ़ा पिएंगे आप, तो इससे आपका ऑक्सीजन लेवल भी बढ़ेगा, आपका सर्दी जुकाम भी अच्छा रहेगा और आपका इम्यूनिटी पावर काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे आपका कोरोना में बहुत ही फ़ायदेमंद, ये सबसे फ़ायदेमंद तरीके का काढ़ा है। तो आप देखिए मैं कितने अच्छे तरीके से इसका पाउडर आपको बना के दिखाती हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इसको शुरू करके दिखाती हूँ। ये देखिए जीरा है 3 चम्मच, 3 टेबल स्पून हम ये जीरा डालेंगे। ये धनिया है, खड़ा धनिया, इसको भी हम 3 चम्मच लेंगे। ये देखिए हम 3 चम्मच खड़ा धनिया लेंगे। ये सौंफ है फ्रेंड, हम इसको 5 चम्मच लेंगे। ये अजवाइन है, ये आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे डाल दिया है, इससे आपकी इम्यूनिटी ज़्यादा अच्छी बनी रहेगी। ये 2 तेज पत्ता है, ये ले लिया हमने। ये दालचीनी है, ये 2 इंच आप ले लीजिए। इतनी दालचीनी आप तोड़ के इसको आप ऐसे तोड़ के डाल दीजिए ताकि अच्छा ये भुन जाएगा। ये इलायची है, देखिए इसको 12 इलायची तक आप इसमें डाल दीजिए। ये 1 चम्मच के करीब लौंग है, इसको भी हमने इसमें डाल दिया है। ये काली मिर्च है, ये आधा चम्मच आप डालिए, नहीं तो बहुत तीखा हो जाएगा, तो बहुत लोग नहीं तीखा पी पाएंगे। तो ये आधा चम्मच काली मिर्च है, इसको हम भून लेंगे। ये देखिए हम इसको अच्छा भून लेंगे। थोड़ी देर तक आप इसको 5 मिनट तक कम से कम भून सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये भून गया है। ये देखिए आप इसका कलर भी, ये देखिए कलर इसका ब्राउन हो गया है। तो ये हमारा अच्छा 5 मिनट में अच्छा भून गया। और इसको आप लो फ्लेम पर भूनिएगा, नहीं तो ये जल जाएंगे आपके मसाले। अब देखिए हमारा ये भून गया, अब हम इसको पीसेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इसको हमें भूनना नहीं था, इसको पीसते समय हम डाल रहे हैं। ये हल्दी है, इसको हम 4 चम्मच हल्दी लेंगे। ये देखिए जिंजर पाउडर है, ये भी हम कम से कम 2 चम्मच लेंगे। ये हम 2 चम्मच के करीब जिंजर पाउडर ले लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है तुलसी पाउडर है। अगर आपके पास तुलसी पाउडर नहीं है तो आप तुलसी भी, हरी तुलसी ही लेके आप उसमें 4-5 पत्तियां डाल दें। मेरे पास ये तुलसी के पाउडर है, तो मैं इसमें 1 चम्मच तुलसी पाउडर डाल दूंगी। ये देखिए काला नमक है, 1 चम्मच के करीब काला नमक आप इसमें डाल दीजिए, ये हमारे पेट के लिए अच्छा रहता है। अब हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमारा ये अब पीस गया है। ये हमारा पाउडर एकदम बारीक हो गया है। ये देखिए पीसने के बाद ये देखिए इसका कलर ऐसा आता है। ये देखिए ये हमारा पाउडर तैयार है। अब मैं इसका आपको काढ़ा बना के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, हम 2 कप पानी लेंगे। 2 कप पानी हमने लिया है, इसमें हम अपना 1 चम्मच ये अपना काढ़ा पाउडर, इम्यूनिटी पाउडर मिला देंगे। इसको हम खौलने देंगे। ये देखिए हमारा ये खौल रहा है, थोड़ा 2 मिनट और इसको पक लेने दीजिए, उसके बाद हम इसको छानेंगे। अब ये बन गया, अब मैं इसको छान के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैं इसको छान रही हूँ फ्रेंड। ये देखिए हमारा ये तैयार हो गया है। अब मैं इसमें 1 चम्मच हनी मिलाऊंगी। देखिए मैं इसमें हनी मिला रही हूँ। हमारा ये इम्यूनिटी काढ़ा तैयार है। ये कोरोना में हमारे लिए सबसे बेस्ट है। ये अगर हम पीते हैं तो हमारा ऑक्सीजन लेवल भी बढ़ेगा, सर्दी जुकाम खांसी सबसे ये बचाएगा। ये बहुत ही बेहतरीन काढ़ा है।